नमस्कार दोस्तों, स्टडी विद प्रकाश साद डूंगरपुर मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारा मिशन चल रहा है अंग्रेजी में पाठ पढ़ना सीखें। ये सभी स्टूडेंट छोटे हों या बड़े हों जिनको अंग्रेजी में पाठ पढ़ने नहीं आता है, वे मेरे वीडियो के द्वारा आसानी से सीख सकते हैं। आप भी सीखें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि वे भी सीखें। तो आज का अपना टॉपिक है वाउल्स, और वाउल्स के अंदर ए साउंड, ए का जो ए साउंड होता है, ए, इस साउंड के जो वर्ड हैं उनके बारे में आज हम पढ़ेंगे और उनको सीखेंगे कि किस तरीके से इनको पढ़ा जाता है। तो आइए शुरू करते हैं। ए का उच्चारण ए, ब ए ग बैग, ह ए ग हैग, ग ए ग गैग, न ए ग नैग, ट ए ग टैग, र ए ग रैग, ब ए न बैन, प ए न पेन, क ए न कैन, फ ए न फैन, म ए न मैन, र ए न वैन, व ए न वैन। नेक्स्ट है र ए ट रैट, क ए ट कैट, ब ए ट बैट, स ए ट सैड, फ ए ट हैड, ह ए ट हैड, म ए ट मैट, क ए प कैप, ड ए ब डैड, ड ए ड डैड, म ए ड मैड, प ए ड पैड, ल ए ड लैड, ह ए ड हैड, ह ए ड हैड, स ए ड सैड। नेक्स्ट है क ए प कैप, ट ए प टैप, ग ए प गैप, म ए प मैप, न ए प नैप, ल ए प लैप। नेक्स्ट है ग ए स गैस, ह ए स ज हैज। नेक्स्ट ड ए ब जैब, ह ए ब कैप, ह ए ब टैप, ट ए ब टैप, ब ए ब टैप। नेक्स्ट ड ए म डैम, ज ए म जैम, ह ए स एक्स, म ए क्ष मैक्स। नेक्स्ट है व ए क्ष वैक्स। दोस्तों, इन शब्दों को इस तरीके से पढ़ना है। आप एक एक साउंड को अच्छी तरह से सीख जाएंगे तो आप आसानी से पाठ पढ़ना सीख जाएंगे। मैं विश्वास दिलाता हूं कि आप लोग एक धीरे धीरे अपन स्टेप, धीरे धीरे स्लो स्लो, सरल से सरल, सरल फिर थोड़ा कठिन, फिर थोड़ा कठिन, इस तरीके से हम सीखेंगे तो आप लोगों को आराम से आ जाएगा। एक बार इन शब्दों को पुनः पढ़ लेते हैं। बैग, फैग, गैग, नैग, टैग, रैग, बैन, पैन, कैन, फैन, मैन, रैन, वैन, रैट, कैट, बैट, सेट, हैट, हैट, मैट, कैप,
डैब, डेड, मैड, पैड, लेड, हेड, हेड, सेड, कैप, टैप, गैप, मैप, नैप, लैप, गैस, हैज, जैब, कैब, फैब, टैब, पैब, डैम, जैम, फैक्स, मैक्स, वैक्स। तो यहां तक तो इतना आप लोग समझ गए होंगे और सीख गए होंगे। आगे नेक्स्ट देखते हैं। ए सी ड, ए स ई ड, एसिड। अ ल ए स, अलेस। ए ल ट ओ, एल्टो। ए ट ओ म, एटॉम, एटॉम। ब ए क, बैक, बैक। नेक्स्ट ब ए न क, बैंक, बैंक। नेक्स्ट है क ए म प, कैम्प। क ए श, कैश। क ए न, कैन। च ए प, चैप। च ए ट, चैट। क ल ए प, क्लैप। फ ल ए प, फ्लैप। फ ल ए ट, फ्लैट। ग ए न ग, गैंग। ह ए क, हैक। ह ए न ड, हैंड। ह ए व, हैव। ज ए क, जैक। ल ए क, लैक। नेक्स्ट है ल ए म प, लैम्प। ल ए न ड, लैंड। म ए स, मैस। न ए न ओ, नैनो। प ए क, पैक। प ए रा, पैरा। नेक्स्ट है र ए क, रैक। र ए न क, रैंक। र ए न ट, रेंट। स ए क, सेट। स स्क ए न, स्कैन। ट ए क, टैक। ट ए क, ट, टैक। ट ए न क, टैंक। इस तरीके से ये 4 अक्षरों वाले शब्द हैं। एक बार पुनः इनको पढ़ लेते हैं ताकि आप लोग अच्छे से सीख सकें, समझ सकें। एसिड, अलेस, एल्टो, एटॉम, बैक, बैंक, कैंप, कैश, कैन, चैप, चैट, क्लैप, फ्लैप, फ्लैट, गैंग, हैक, हैंड, हैव, जैक, लैक, लैम्प, लैंड, मैस, नैनो, पैक, पैरा, रैक, रैंक, रैंक, सैक, स्कैन, टैक, टैक, टैंक। तो इस तरीके से आप लोग पढ़ना सीखें, बहुत ही आसानी से आप सीख जाएंगे। नेक्स्ट एक और स्लाइड देखते हैं जिसमें 5 अक्षर हैं और उनको किस प्रकार पढ़ते हैं। ए ज आई ल, एजाइल।
एजाइल। नेक्स्ट है ए ग अ नी, एगनी। नेक्स्ट ए ल ब अ म, एल्बम। नेक्स्ट ए क ल, एंकल। नेक्स्ट ए प ल, एप्पल। ए र ओ, एरो। नेक्स्ट ब ए ट ल, बैटल। ब्ल ए क, ब्लैक। ब्ल ए क, ब्लैंक। ब्र ए ड, ब्रांड। क ए म ल, कैमल। क ए च, कैच। यहाँ टी साइलेंट रहता है, कैच। नेक्स्ट है क ए ट ल, कैटल। ह ए ब ई ट, हैबिट। म ए ट र, मैटर। ल ए ट र, लेटर। तो दोस्तों इस प्रकार ये था अपना आज का वीडियो ए साउंड के बारे में। इसके शब्द हैं उनको अपन ने पढ़ा, आप लोग अच्छी तरह से प्रैक्टिस करें, बार बार पढ़ें, देखें, सीखें। और अंग्रेजी में धीरे धीरे इन छोटे छोटे सभी अलग अलग स्वरों की आवाज के अलग अलग भिन्न भिन्न वीडियो में बनाऊंगा। और उन सब वीडियो को देखने के बाद आप लोग कंफर्म हो जाएंगे कि आप लोग आसानी से अंग्रेजी पढ़ना जान जाएंगे, सीख जाएंगे। दोस्तों मेरा फेसबुक पेज और ग्रुप बना हुआ है स्टडी विद प्रकाश साड डूंगरपुर। वहां पर मेरे फेसबुक पेज पर आप इन वीडियो को देख सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, फेसबुक ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें, शेयर करें अपने दोस्तों को। एक एक उस स्टूडेंट तक पहुंच जाना चाहिए जिसको पाठ पढ़ने नहीं आता है और वो पाठ पढ़ने सीख जाए, उसमें आप उसकी मदद करें मेरे इस वीडियो को शेयर करके। सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को ताकि मेरे हर एक वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे, आप किसी भी वीडियो से वंचित नहीं रहे। तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन, और बेल आइकन पर क्लिक करते ही इस तरह का नोटिफिकेशन आएगा, वहां पर ये ऑल पर आप क्लिक कर दें। ऑल पर, ऑल का मतलब है सभी, तो सभी वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहेगी। मिलते हैं अगले वीडियो में एक अलग साउंड के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।